ये है 4 ब्लेड्स 24 इंची का स्लिंग फैन का कॉइल। तो ये मार्केट में बिल्कुल नया मिल जाता है काफ़ी अच्छे रेट पे। और ये इसमें बैरिंग जो कि ऊपर 6202 का लगता है और नीचे 6201 का बैरिंग लगता है, जो कि चाहे तो इजीली ये काफ़ी सस्ता भी होता है। तो हम इसको फिटिंग करने वाले हैं और कई घंटा आपका बचने वाला है। अगर आप घंटों में वाइंडिंग में लगा देते हैं तो ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अच्छे रेट पे आपको कॉइल मार्केट में मिल जाएंगे। बस इसको इंस्टॉल करना है, कनेक्शन करना है, यानी पूरा प्रोसेस 10 मिनट में कंप्लीट। तो फॉलो करो मेरे भाई।